फ्रेंड्स, दिस इज़ नकीब शिनवारी एंड यू आर वाचिंग माय चैनल। और आज की वीडियो में बहुत काम की बात आपसे शेयर करनी है। और थंबनेल तो आपने देख ही लिया होगा कि थंबनेल में आपको भाई बता रहा है कि इन्फिनिक्स का जो मोबाइल है न्यू मॉडल में काफ़ी इश्यूज जो है ना वो आ चुके हैं। गाइज खाली अनबॉक्सिंग करना नहीं होता। हम तो यहाँ मार्केट में होते हैं, हमें पता होता है लोगों की शिकायतें आती हैं तो हम देखते हैं, फिर वो प्रॉब्लम वगैरह जो है तो होता है वो उसको आगे सॉल्व भी करते हैं। इस वक्त मेरे पास हाथ में है इन्फिनिक्स के न्यू मॉडल, मेरे पास हाथ में है। तो गाइज़ इन्फिनिक्स में जितने भी न्यू मॉडल्स आ रहे हैं और जितने भी तकरीबन न्यू मॉडल्स हैं सब में एक इशू आ रहा है, और वो इशू जो है वो इसी वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। गाइज़ इन्फिनिक्स के जितने भी न्यू मॉडल्स हैं उसमें जो है एयरपीस जो है ना, यहाँ पे एयरपीस का जो स्पीकर का जो ऑप्शन है यहाँ से ख़त्म कर दिया है। वैसे अगर आप इन्फिनिक्स के बाकी मॉडल्स वगैरह आपके पास होंगे तो अगर आपके पास होगा या नहीं होगा तो उसमें स्पीकर का जो ऑप्शन है वो यहाँ होता है, लेकिन इसमें जो है ना स्पीकर का जो है ऑप्शन ख़त्म करके जो है वो स्पीकर का ऑप्शन जो है ना एयरपीस के अंदर कर दिया है। यहाँ पे अगर आप देख सकते हैं, मेरा कैमरा दिखा सकता है, तो यहाँ यहीं पे ही एयरपीस का ऑप्शन दिया हुआ है और यहीं पे जो है स्पीकर का भी ऑप्शन दिया है। स्पीकर और माइक का ऑप्शन दोनों एक ही जगह पे दिए हुए हैं। मसला अगर इससे क्या होता है तो मैं वो भी आपको बता देता हूँ इसी वीडियो में। गाइज एयरपीस जो है ना, बेसिकली एयरपीस जो है ना, यहाँ से आप कॉलिंग जैसे आती है, हेलो हाय वगैरह जो भी है आप उससे कर सकते हैं, लेकिन स्पीकर जो है ना, ये जो कंपनी ने, ये कंपनी का एक नया फंडा है, नहीं कह सकते कंपनी ने क्यों इस तरह से जो है ना जितने भी मॉडल्स आ रहे हैं सब के अंदर जो है जहाँ एयरपीस है उसी के अंदर स्पीकर दे दिया है। और इसकी वजह से गाइज अगर आप इन्फिनिक्स के न्यू मॉडल जितने भी हैं आप उसको नोट करेंगे तो एयरपीस जितना एयरपीस की तरफ नोट करेंगे तो बहुत ही बारीक जगह दी हुई है, जिसके वजह से साउंड में भी जो है साउंड क्वालिटी भी बहुत कम आती है। मैं तो खैर इस वक्त एक अपने रूम में बैठा हूँ तो मैं आपको जो है रिंग वॉल्यूम जो है ना सुना दूंगा। ये इस वक्त मैं आपको रिंग वॉल्यूम सुनाता हूँ। ये देखिए अभी मैंने रिंग वॉल्यूम ऑन की है, ठीक है। ये अब एयरपीस का जो है ना, एयरपीस के अंदर इन लोगों ने स्पीकर दिया हुआ है। अब अगर आपके हाथ, अब एनी टाइम तो आपके हाथ में मोबाइल नहीं होगा, आप बाहर भी जाएंगे आपके पैंट में भी, अच्छा अगर आपके पैंट में मोबाइल होगा ना, अगर आप इस तरह से मतलब फ़ोन आता है, फ़ोन बजता है, अगर यहाँ पे मैं हाथ रखूँगा ना तो ये अपना साउंड बंद कर देगा, मतलब साउंड स्लो आएगी आपको, क्योंकि स्पीकर की जगह पे तो पैंट में अगर आपके पास होगा, अगर पैंट में होगा तो ऑब्वियसली आपको साउंड क्वालिटी का भी नहीं पता लगेगा, साउंड का भी नहीं पता लगेगा कि यार मुझे साउंड जो है ना पता ही नहीं चल रहा मोबाइल का। और गाइज 190 केसेस ऐसे हैं कि हमारे पास इन्फिनिक्स के जितने भी मॉडल हैं वो मॉडल जिनके एयर स्पीकर नीचे की तरफ नहीं दिया होता है, इनमें काफ़ी इश्यूज आ रहे हैं। अभी मेरे पास एक इन्फिनिक्स का ये मॉडल भी है, हॉट 10 में भी इस तरह से मसला आ रहा है। स्मार्ट 6 भी, आई थिंक स्मार्ट 6 में भी जो है ना एयरपीस में नीचे की तरफ स्पीकर नहीं दिया हुआ। हॉट 11 हो गया, हॉट 9 प्ले वगैरह जितने भी मॉडल हैं गाइज, इनमें इशू सिर्फ और सिर्फ स्पीकर का इशू जो है ना काफ़ी देखने को मिल रहा है। और जो भी कस्टमर बाय करता है तो वो जो है ना 15-20 दिन बाद या एक महीने बाद ज़रूर लाता है कि यार ये जो है ना आवाज़ जो है ना स्लो आ रही है। आवाज़ स्लो होने की वजह भी मैं आपको बता देता हूँ। देखें गाइज, एयरपीस जो है ना, अभी आप अगर आपके पास इन्फिनिक्स है और अगर आप करंटली भी अगर इन्फिनिक्स यूज़ कर लें, अगर स्पीकर जो है ना एयरपीस के जो ऊपर की साइड पे दिया हो तो गाइस बाज़ औक़ात ये होता है कि आप जैसे मोबाइल ज़्यादा यूज़ करते हैं, मतलब आउट गोइंग ज़्यादा आपकी यूज़ है, मतलब बाहर की तरफ आप बहुत जाते हैं, तो बाज़ औक़ात ये होते हैं मट्टी डस्ट वगैरह, ये चीज़ बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि आलूदा मट्टी जो है ना एयरपीस के अंदर जाती है। और एयरपीस के अंदर जाने से गाइज ये जो आपकी स्पीकर वो नज़र आ रहा है आपको, मैं इसको पिक्चर में दिखा दूंगा, वैसे अगर क्लियर नज़र नहीं आ रहा होगा, ये देखें यहाँ पे बहुत ही छोटा सा जो है ना स्पीकर की जगह दी हुई है, इसी से साउंड भी आ रहा है और इसी से जो है ना आप कॉलिंग भी बात करते हैं। तो गाइज ये दोनों इशू जो है ना मेन मसले हैं और काफ़ी जो है ना कस्टमर जितने भी हैं इन्फिनिक्स यूज़र, तो उनको ये मसले ज़रूर आ रहे हैं। तो गाइज़ मैं अगर आप ये कह रहे होंगे कि गाइज़ हम इन्फिनिक्स यूज़र हैं तो इन्फिनिक्स मोबाइल गाइज़ बुरा मोबाइल नहीं है गाइज़, बहुत ही औसम फ़ोन है का। इनके बैटरी लाइफ, इन्फिनिक्स अगर कामयाब है तो अपनी बैटरी लाइफ की वजह से कामयाब है, क्योंकि इनके जितने भी मॉडल्स शुरू से आए
तो ये बैटरी बैकअप इन लोगों ने 5000 से ही शुरू किया था और आगे मज़ीद इस तरह से तरक्की करता रहा और आज जो है इन्फिनिक्स का नोट 12 और इस तरह से बाकी नए मॉडल भी आ रहे हैं। लेकिन गाइस आपको जो है ना अवेयरनेस देने का मकसद ये है कि आपको एटलीस्ट मालूम हो सके कि यार मैं जो फ़ोन लेने जा रहा हूँ उसमें स्पीकर में तो साउंड ही नहीं है, साउंड ही स्लो आ रहा है। तो गाइस ये चीज़ें नोट करने की है और आपको बताने की है कि अगर आप फ़ोन भले इन्फिनिक्स का कोई भी मॉडल लेने जा रहे हैं, आप सिंपल इतना देखें कि इसका जो है स्पीकर नीचे की तरफ दिया हुआ है कि नहीं। अगर स्पीकर नीचे की तरफ हुआ तो बेशक आप ले लें। अगर स्पीकर जो है ना एयरपीस के थ्रू हुआ कि मतलब एयरपीस जहाँ ये एयरपीस है यहीं पे अगर स्पीकर हुआ तो गाइस उस फ़ोन को ना लें, क्योंकि आपको बाद में बहुत मसला क्रिएट होगा। अगर लिया भी है तो आपको आइडिया हुआ होगा साउंड क्वालिटी की वजह से। अगर आप साउंड ऑन करेंगे ना तो आपको साउंड से पता लग गया होगा कि यार इस मोबाइल में जो है ना इशू आ रहा है। हालांकि इशू ऐसा नहीं है कि आप उसमें कोई मतलब मसला आ गया। गाइस स्पीकर में डस्ट जाती है, स्पीकर में जो है ना कचरा जाता है, डस्ट वगैरह जाता है, ये चीज़ें जाती हैं, इसकी वजह से ब्लॉकेज हो जाता है। तो ब्लॉकेज जब होती है तो मतलब उससे जो है ना आपको साउंड क्वालिटी का पता नहीं चलता कि मोबाइल बज भी रहा होता है, आपको पता ही नहीं चल रहा होता कि ये जो है ना इसमें ये मसला आ रहा है। तो गाइज़ आपको बताने का मकसद ये है कि आपको पता लगे कि आप जो भी मॉडल लेने जाएं तो इन्फिनिक्स का, अगर आप इन्फिनिक्स यूज़र हैं और इन्फिनिक्स मोबाइल जो है ना बाय करना चाह रहे हैं तो एटलीस्ट वो मोबाइल बाय करें जिसका जो स्पीकर जो है ना नीचे की तरफ दिया हुआ हो। अभी मेरे पास एक दो मॉडल हैं, बाकी और भी हैं, लेकिन बताने का मकसद ये है कि आपको पता चल सके कि स्पीकर जो है ना नीचे की थ्रू जो भी स्पीकर दिया हुआ हो वो बेस्ट है। और अगर स्पीकर जो है ना एयरपीस की जगह पे दिया हुआ तो उसमें जो है ना बड़े प्रॉब्लम्स क्रिएट होते हैं। तो गाइज़ ये बात जो है ना आपको बताने का मकसद ही यही था कि आपको जो है ना पता चल सके कि इन्फिनिक्स के जितने भी न्यू मॉडल्स आ रहे हैं गाइज़ सब में यही मसला आ रहा है। अब बाज़ू का ऐसे मॉडल भी हैं जिनके स्पीकर जो है ना नीचे दिए हुए हैं, लेकिन बाज़ू मॉडल ऐसे भी हैं जो एयरपीस में स्पीकर लगाया हुआ है तो उसमें जो है ना साउंड का पता ही नहीं चलता। अगर आप जेब में भी लेके जाते हैं कहीं भी आपको साउंड का पता नहीं चलता। और अगर आप यूज़ कर रहे हैं और 2 महीने 4 महीने यूज़ करेंगे उसके बाद जो है ना स्पीकर ब्लॉक हो जाता है, क्योंकि स्पीकर की जगह बहुत सी छोटी दी हुई होती है। मैं वो पिक्चर वगैरह मैं मेंशन कर दूंगा, आप देख लीजिएगा। गाइज़ बहुत ही काम की वीडियो बनाई है गाइज़। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और गाइज़ आप चैनल पर न्यू हैं तो गाइस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं जो है ना खाली अनबॉक्सिंग नहीं दिखा रहा होता, मैं वो वीडियोस बना रहा होता हूँ जिसमें आपको हर चीज़ का पता चलेगी कि यार ये चीज़ें हैं, ये मसले हैं। मैं हर चीज़ जो है ना फिर हाउ टू के ऊपर मैंने काफ़ी वीडियोज़ बनाई है, आईफोन के ऊपर भी बेतहाशा वीडियोस बनाई है गाइज। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गाइज, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि बर वक्त आपको न्यू नोटिफिकेशन वगैरह मिलती रहे। तो अपने दोस्त नकीब शिनवारी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।